हेलो आरुष, क्या कर रहे हो? गुड मॉर्निंग गाइस। तो अभी मैं कैंप फायर जला रखा हूँ क्योंकि ये भी बहुत ठंड हो रही है। मैं हमारे गांव में आया हुआ हूँ। उस चीज़ का व्लॉग जल्दी आएगा। मैं जब गांव से आऊँगा ना तब आ जाएगा वो व्लॉग। तो गाइस बाय।